अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल टेक क्विक। दोस्तों, अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल टेक क्विक को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आप हमारे यूट्यूब चैनल टेक क्विक को सब्सक्राइब लाजमी कर दें और हमारे इस वीडियो को भी लाइक कर दें। दोस्तों, आज मैं आपको कीबोर्ड शॉर्टकट के बारे में बताऊंगा कि कीबोर्ड से कोई भी की या फिर कोई भी लफ्ज़ हो, आप उसको शॉर्टकट में कैसे इंटर कर सकते हैं। तो सबसे पहले क्रोम पर चले जाएं, यहाँ पर टाइप कर दें हाउ टू क्रिएट यूर कस्टम कीबोर्ड शॉर्टकट। तो ये पहली वेबसाइट आ जाएगी, क्रिएट कस्टम कीबोर्ड शॉर्टकट फ्रॉम एनीथिंग इन विंडो 10। तो सबसे पहले इसको ओपन कर लें। ओपन करने के बाद ये आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके का यहाँ पे इंटरफेस आ चुका है। ये आप देख सकते हैं ऑल टूल्स द ग्रेविड ऑनलाइन। तो हम यहाँ पर नीचे आ जाते हैं। ये नंबर 1 है, ये नंबर 2 है, तो ये नंबर 3 है, ये नंबर 4 है, नंबर 5, नंबर 6। तो आप यहाँ से देखकर सीख सकते हैं। तो हम यहाँ पर नंबर 1 पे क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद हम फिर से क्लिक करते हैं। और सॉरी दोस्तों, ये आप देख सकते हैं ये कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ चुका है। तो आप इसको कॉपी कर लें, यहाँ पे कॉपी कर लें। तो यहाँ पर चले जाएं। यहाँ पर जाने के बाद यहाँ पर सर्च कर दें इंग्लिश टू उर्दू। सर्च करने के बाद ये दूसरी वेबसाइट आ चुकी है। तो आप इसको ओपन करके यहाँ पे पेस्ट कर दें। पेस्ट करने के बाद यहाँ से आप अपनी उर्दू कर दें। उर्दू करने के बाद ये आप देख सकते हैं ये कुछ इन्फॉर्मेशन आ चुकी है, द फर्स्ट रील, और ये इन्फॉर्मेशन आ चुकी है। अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल टेक क्विक को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आप हमारे यूट्यूब चैनल टेक क्विक को सब्सक्राइब लाजमी कर दें और हमारी इस वीडियो को भी लाइक कर दें। द फर्स्ट रोल्स एंड कॉलम फ्रॉम यूर शॉर्टकट शिप्स इज लिंक्ड। तो हम यहाँ पे उसी वेबसाइट पे चले जाते हैं। जाने के बाद हम इसको कट कर देते हैं। कट करने के बाद ये आप देख सकते हैं ये कुछ इन्फॉर्मेशन दी हुई है। तो यहाँ पे हम नंबर 6 पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद देखते हैं कि अब किस तरीके का इसका नंबर 6 का इंटरफेस आता है। तो ये आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके का इसका इंटरफेस आ चुका है। हम नीचे आ जाते हैं। नीचे आने के बाद ये आप देख सकते हैं ये कुछ इन्फॉर्मेशन उन्होंने दी गई है। तो आप इसको कॉपी करके न्यू क्रोम पर चले जाएं, वहाँ पर टाइप कर दें इंग्लिश टू उर्दू। टाइप करने के बाद वहाँ पे जाके पेस्ट करके आप पढ़ सकते हैं कुछ इन्फॉर्मेशन। इसके नीचे आ जाएं। नीचे आने के बाद ये कुछ इन्फॉर्मेशन भी है। तो हम यहाँ पर नीचे आ जाते हैं। नीचे आने के बाद देखते हैं कि फिर से किस तरह का इसका इंटरफेस है। कुछ इस तरह के इंटरफेस आ चुके हैं। तो हम यहाँ पर ऊपर चले जाते हैं। ऊपर जाने के बाद हम यहाँ पर नंबर 7 पर क्लिक कर देते हैं। नंबर 7 पर क्लिक करने के बाद ये आप देख सकते हैं यहाँ पर आप शॉर्टकट मार सकते हैं किस चीज़ का, मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर लिखा हुआ है व्हाट द एरिया ऑन एंड्रॉयड। तो आप इसको कॉपी कर लें। कॉपी करने के बाद यहाँ पर इंग्लिश टू उर्दू पे चले जाएं, वहाँ पर जाके पेस्ट करके आप इसकी जानकारी पढ़ सकते हैं। तो हम नीचे आ जाते हैं। नीचे आने के बाद देखते हैं किस तरीके का यहाँ पर इंटरफेस है। यहाँ पर ऑनलाइन टैक्स का ऑप्शन है, ऑनलाइन टैक्स टिप्स, द बैक रूम टैक। तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन उन्होंने दी गई है। तो आप यहाँ से रीड कर सकते हैं। यहाँ से एंटर यूर ईमेल एंड इंटर अबाउट हेल्प दिस गेट्स। यहाँ पर ट्विटर क्या है, इंस्टाग्राम क्या है, फेसबुक का है, इन लिंक्ड का है, मैसेज का है और यहाँ पे हेल्प्स का है। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ मेरी वीडियो पसंद आई होगी।
वीडियो पसंद आया तो हमारे YouTube चैनल टेक क्विक को सब्सक्राइब लाजमी कर दें और हमारी इस वीडियो को भी लाइक कर दें। मिलते हैं हम अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़।